अंदर पड़ा दो। रुक जाओ देखिए वीडियो बनने चलते रहो। नाम खुर्शीद है जी मेरा जी। रात भर बारिश हुई है, छप्पर गिर गया, लमड़ा छुटवारा वो और लमड़ा है छप्पर में दबा पड़ा था। अच्छा। और रात भर बारिश हुई, हमें बैठे रहे बाहर। बारिश में भीगते रहे पूरी रात? पूरी रात। अच्छा, मकान बनाने के लिए ग्राम प्रधान से किसी से कहा, किसी अधिकारी? प्रधान जी से कहा था, वे लाए हैं सरकारी आदमी को लेकर आए, सर्वे कराया उन्होंने। अच्छा। बहुत पैसे में लगे हुए में भी सर्वे पूरे सब करा के ले गए।